आज देखिए मैं लेके आई हूँ एक बहुत ही बढ़िया सा प्रोडक्ट का अनबॉक्सिंग जो कि आया है मीशो से, और मैं इसे खोल के आप सभी के सामने दिखा रही हूँ। और आप सभी देखिए इसकी रैपिंग कितनी बढ़िया है, और ये जब निकलेगी तो पता नहीं कितनी बढ़िया लगेगी। अब बहुत टाइट है, इसे थोड़ा बहुत प्रेस करके मुझे निकालना पड़ रहा है। तो ये मैं मंगाई थी एक सप्ताह पहले ही, और एक सप्ताह बाद ये आया है। और ये क्या है, ये ग्लिटर आई शेडो जो कि ग्लिटर फॉर्म में है, और ये बहुत सारे कलर है इसके। मैं बहुत दिनों से सोच रही थी इसे लूँ, बट अभी रिसेंटली ऑर्डर की थी तो ये आ गई है। और इसके कलर्स भी बहुत प्यारे प्यारे कलर हैं। मैं आप सभी को दिखाती हूँ इसके कलर कैसे कलर है। ये देखिए इसके कलर्स, और ये है ग्लिटर ग्लू। इसे लगा के आप चिपका सकते हैं इस ग्लिटर वाले आई शेडो को। ये ग्लू भी दिया गया है इसके साथ। और ये देखिए ये बॉटल ग्रीन कलर, ये रेड कलर, और ये है ब्लू कलर। बहुत ही सुंदर कलर है, बहुत सारे कलर ऑप्शन है, आप सभी इसे ले सकते हैं। बहुत ही अच्छा है ये, और देखिए बहुत सारा है ये, बहुत सुंदर सुंदर कलर्स है। और मुझे ग्लिटर फॉर्म में थोड़ा आई शेडोज बहुत पसंद आते हैं, इसलिए मैं इसे मंगवाई हूँ। दिखाती हूँ आप सभी को, निकाल के दिखाती हूँ कैसा है इसका अंदर का जो टेक्सचर है वो कैसा है, पाउडर फॉर्म में है या लिक्विड फॉर्म में है। ये देखिए इसके बहुत अच्छे से ढक्कन में करके लगाया गया है बहुत अच्छे से इसे। और मैं इसे थोड़ा खोलती